हंसी करते हुए देखा है, जीशु ने भी देखा है, शायद थोड़ा सा हंसी मजाक की बातचीत। लेग स्पिन डालते हैं और अनिल कुंबले की बॉलिंग एक्शन की याद दिलाते हैं। चलिए रन्स तो मिलेंगे यहाँ पे। पहली गेंद पे करारा चौका, बेहतरीन ड्राइव जीशु के बल्ले से बाउंड्री के लिए। एक और रिकवरी यहाँ पर जामी और जीशु के। कुछ अर्ली ऑन डैमेज नहीं कर पाए, चौका मिल जाएगा। फिर से खराब गेंद और लूज डिलीवरी से क्या हो रहा है कि प्रेशर निकल रहा है। अगर वापसी करनी है तो ये तो नहीं करना होगा। Oh, he's giving that a good swing. Nobody there near the boundary. Even if there was one, it wouldn't have mattered. Jishu now with a mighty 6. 3 completed, 36 for 1, and the Tigers in command. Oh, just waiting for confirmation if that's a boundary or a 6. It looked like it cleared the boundary ropes. Right in the hitting arc, clean striking. Yeah, should be signal 6. There you go, 6 signaled. 13 off the over, 38 for 1. दो गेंदें बची हैं। अब एक ये थोड़ा सा मिस क्यूट शॉट है, पर अच्छा रहा कि मिस क्यू हुआ, क्योंकि अगर थोड़ा सा कनेक्ट होता तो शायद लॉन्ग ऑफ का फील्डर रखा था इस शॉट के लिए वहां पे। तो लक इज गोइंग बेंगोल टाइगर्स वे। Yeah, that could have so easily gone straight to hand. Just gotten a little quiet as far as the Bulldozers are concerned. You can understand why